हेलो फ्रेंड्स, जी ऑडियो में आपका स्वागत है। तो आज का हमारा अपडेट है ये फौजी ऑडियो का प्रोडक्ट MC331। ठीक है, ये सामान हमें मिलता है। ठीक है, ये इनका मेन एम्पलीफायर यूनिट है। ठीक है, और ये ट्यूब प्रीएम्प है। ठीक है, तो आप देख सकते हैं जैसे पहले विंटेज बिल्ड में हमारे ट्यूब्स आते थे रेडियोस में, और ये इसका पावर अडेप्टर है, ये इसकी मेन पावर केबल है। प्रोडक्ट की क्वालिटी बहुत ही अच्छी दी है इन्होंने, केबल भी बहुत अच्छा दिया है। और ये इनका रिमोट है, रिमोट की क्वालिटी भी बहुत ही अच्छी है। ये बिल्ड मैंने हमारे घर पे बच्चों के लिए लिया है, अमेजोन से मैंने लिया है। ठीक है, बहुत बढ़िया क्वालिटी है। एज पर प्राइस पॉइंट वेरी नाइस प्रोडक्ट। ये 100 वाट एम्पलीफायर है, इसमें ये स्पीकर टर्मिनल है लेफ़्ट और राइट चैनल के, ऑप्टिकल इनपुट भी है इसमें। ये जो कनेक्टर है ब्लूटूथ टर्मिनल है। ठीक है, यहाँ पे ब्लूटूथ का एंटीना हमारा लग जाएगा, ये इस तरीके से लग जाएगा ब्लूटूथ का। ठीक है, ये हमारे ब्लूटूथ एंटीना है। ठीक है, और ये इसके RCA इनपुट है। ठीक है, कोएक्सल भी है, और ये प्रीएम्प आउट दिया है इन्होंने। और ये जो सॉकेट है, दिस सॉकेट इज़ फॉर DC सॉकेट। you can see DC 19 to 24 volt. Okay, so the adapter come along with package. Okay, so देखो बिल्ड क्वालिटी को हम देखते हैं ना, तो इस प्राइस पॉइंट में अभी तक मेरे को लगता नहीं है इतना बेस्ट प्रोडक्ट हमें मिल सकता है मार्केट में। बहुत प्रीमियम फिनिश है, और जिनका भी बजट 11 से 12 हज़ार है, यानी 10 से लेके 12-13 हज़ार तक का जिनका बजट है, उसमें ये बेस्ट डील है मेरे अकॉर्डिंग। वेरी नाइस साउंडिंग। ओके, और मेन चीज़ ये कि आप इसमें क्राफ्टमैनशिप देखे, कितनी अच्छी क्राफ्टमैनशिप इन्होंने दी है। देखो व्यू मीटर, नॉब्स, और ये ऑन इस तरीके से होता है, इसको हम प्रेस करेंगे। ठीक है, और ये इन्फिनिटी वॉल्यूम है, ये कंटिन्यू घूमते रहते हैं। और वॉल्यूम की क्वालिटी इतनी अच्छी है, ये बीच में आपका होल्ड होता है यहाँ पे, ये इस तरीके से ये होल्ड हो जाता है, यानी मिडिल में है। ओके, और सेम ही इसके साथ है ट्रबल, ये भी यहाँ पे बीच में होल्ड हो जाता है। इट मीन्स लाइक देयर इज ए क्लच टाइप में ये है ना, ये इस तरीके से, ये देखो इसमें पता लग जाता है ये सेंटर में। और ये इसके इनपुट्स हैं ब्लूटूथ, USB, ऑप्टिकल, कोएक्सियल, RCA। हेडफोन भी आप डायरेक्टली यहाँ से चला सकते हैं। ठीक है, और इसके साथ हमें ये 2 ट्यूब मिलती हैं, जिनको हमें बहुत केयरफुली असेंबल करना है इसको। ठीक है, ये 2 ट्यूब मिलती हैं, और ये इन सॉकेट्स में यहाँ पे हमको इंस्टॉल करना है इसको। ठीक है, सो kindly pay your proper attention while you install these tubes, because अगर ये डैमेज हो जाता है तो मेरे को नहीं लगता ये आपको इंडियन मार्केट में मिलेगा, फिर आपको कनेक्ट करना पड़ेगा डीलर को, वो शायद आपको दे। और यहाँ पे इन्होंने इंस्ट्रक्शन दिया है, प्लीज़ अलाउ 20 सेकेंड फॉर वार्म अप बिफोर यूज, ट्यूब्स विल गॉट हॉट, प्लीज़ अवॉइड टचिंग द टू प्रिवेंट बर्न्स। यानी कि जब ये एक बार हमारे स्टैंड में हम इसको ऑन कर देते हैं, तो उसके बाद 15 से 20 सेकंड के बाद ये वार्म अप हो जाएगा, तब इससे आउटपुट मिलेगी हमें। और ये गर्म हो जाते हैं चलते टाइम, तो हमें इन्हें टच नहीं करना है। ये इनके जो फ्यूज़ होल्डर है, ठीक है, इसमें हमको ऐसे इंस्टॉल करना है। ये देखो, ये देख पा रहे हैं आप, ये कैमरा शायद फोकस नहीं कर पा रहा है। ये ओके, और फिर हमें ये ट्यूब
इसमें देर आर ओके 1 2 3 4 5 6 7 लैक्स, इसमें 7 लैक्स है। तो इसकी माउंटिंग हमें देख लेनी है, जहाँ पे गैप है उसको अलाइन करके इस तरीके से हमें जेंटली इसको पुश करना है, बहुत केयरफुली, फिर ये हो जाएगा। तो एक बार मैं इसको इंस्टॉल कर लेता हूँ, फिर मैं आपको इसका साउंड टेस्ट अभी इसी वीडियो में मैं ऐड कर दूँगा आपको, ठीक है ना, वो मैं ऐड कर दूँगा। और मेरे को पर्सनली मैं बताऊँ तो मेरे को ये बहुत ही अच्छा लगा। उसका रीज़न ये है क्योंकि जिस प्राइस पॉइंट में ये चीज़ें आ रही हैं जो चाइना से आ रही हैं, पहले हमें ऐसा लगता था कि चाइना से, नहीं ऐसा नहीं है, बहुत अच्छी क्वालिटी के प्रीमियम प्रोडक्ट आ रहे हैं चाइना से। और इस प्राइस में देखो, ऑडियो में तो प्राइस देयर इज़ नो बार, है ना, लेकिन जिस प्राइस में ये प्रोडक्ट आ रहा है ना, ये बहुत वर्थ करता है। तो जिसका भी बजट 10 से 13,000 12,000 के रेंज में है, वो इसके ऊपर ट्राई कर सकता है, क्योंकि अमेज़न पे डील आती रहती हैं, सबके पास कार्ड्स होते हैं, वो अप्लाई कर सकते हैं। बहुत अच्छा प्रोडक्ट है, और आप फिनिशिंग देख सकते हो प्रोडक्ट के। MC331 ये इसका मॉडल है, ठीक है ना। और ये डेस्क पे बहुत अच्छा लगता है, प्यारा सेटअप में, बिल्कुल ये दोनों यहाँ पे माउंट हो जाएंगे। उसके बाद ये बहुत प्यारा लगता है ये सेटअप, ये इस तरीके से, ठीक है। Speak